तो जज़ा फ़ज़ा शोर शराबा शुरू कर देता है, खुशी पहुंचती है तो इतराना शुरू कर देता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिनमें कुछ अलामतें पाई जाती हैं, तो वो अलामतें जिनमें पाई जाएं वो ऐसे नहीं होते। वो गमों में सब्र कर लेते हैं और खुशियों में शुक्र करते हैं। वो उनमें पहली अलामत अल्लाह ने बयान की, इल्लल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम दाइमून। सबसे पहली अलामत कि वो नमाज पढ़ते हैं और अपनी नमाज को पाबंदी से कायम करते हैं।